मेरा नाम दरपेश चुड़गल। मेरी उम्र 40 साल है और मैं स्नेहलतागंज इंदौर का स्थायी निवासी हूँ। यहाँ आने से पहले, स्पर्श क्लिनिक आने से पहले मुझे कमर में सीवियर पेन उठा और न मैं बैठ पा रहा था न लेट पा रहा था। बहुत ही दुविधा थी। मुझे स्पर्श चिकित्सा का रेफरेंस दिया गया और मैं इधर आया। यहाँ मैंने 20 दिन का ट्रीटमेंट लिया, जिसके बाद मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और मैं अब अच्छी तरह से सारी अपनी रूटीन एक्टिविटीज़ कर सकता हूँ।